जय हिंद स्टूडेंट्स, वेलकम टू यू ऑल इन SRPS ऑनलाइन क्लासेस। एंड यस्टरडे आई हैव डिस्कस इनपुट डिवाइसेस एंड सम इनपुट डिवाइसेस लाइक कीबोर्ड, माउस, स्कैनर, जॉयस्टिक, माइक्रोफोन, गेम पैड, लाइट पेन, all of these we have discussed yesterday. Okay, so now we will discuss some other input device which is important. Okay, so we are going to discuss some other input devices. Okay, so first of all we will discuss MICR. So what is MICR? That is magnetic ink character reader. So this is another type of special scanner. Okay, this is a special type of another type of special scanner which can read the character printed with a special magnetic ink. Okay, so it is a this is a another type of special scanner. Okay, which can read the character printed with a special magnetic ink. The application of this device is mainly in the banking sector. Okay, like checkbook, you know that checkbook contains some transactional code, like, okay, so this is MICR is especially used mainly in the banking sector. Okay, so this is the MICR. Next, optical character reader, that is OCR. Optical character reader, that is OCER. Okay, so what is OCR? A document scanned using a normal scanner is stored as an image and is not directly editable. Okay, OCR is a type of scanner which scans the handwritten or printed text on paper and converts it into the actual text which can be edited using a word processor. Okay, so what is optical character reader? A document scanned using a normal scanner is stored as an image and is not directly editable. OCR is a type of scanner. It is a type of scanner which scans the handwritten or printed text on paper and converts it into the actual text which can be edited using a word processor. Okay, so this is optical character reader, which is also a input device. Okay, next, what is digital camera? You all have no digital camera. So what is digital camera? So digital camera is used to capture images digitally and to store it into the memory of a camera. Okay, which can be later transferred to the computer with the help of data cable. Okay, so this is the digital camera. Okay, digital camera is used to capture images digitally and to store it into the memory of a camera. Okay, which can be later transferred to the computer with the help of data cable. Okay, so next, what is webcam? A webcam captures photo digitally and stores them directly into the computer. A webcam captures photo digitally
एंड स्टोर्स देम डायरेक्टली इनटू द कंप्यूटर एज दे आर कनेक्टेड डायरेक्टली टू द कंप्यूटर सिस्टम. देर इज नो मेमोरी कार्ड रिक्वायर्ड फॉर स्टोरिंग इमेजेस. ओके, एज दे कनेक्टेड डायरेक्टली टू द कंप्यूटर सिस्टम देर इज नो मेमोरी कार्ड रिक्वायर्ड फॉर स्टोरिंग इमेजेस. मोस्ट ऑफ द लैपटॉप्स हैव ए वेब कैम फिक्स्ड इन साइड देम. ओके, मोस्ट ऑफ द लैपटॉप्स हैव ए वेब कैम फिक्स्ड इन साइड इट. सो दिस इज वेब कैम. ओके, नेक्स्ट वॉट इज टच स्क्रीन. टच स्क्रीन. ओके, सो टच स्क्रीन इज ए डिवाइस व्हिच गिव्स इनपुट टू कंप्यूटर बाय सेंसिंग द टच ऑफ ए फिंगर. ओके, तो टच स्क्रीन इज ए डिवाइस व्हिच गिव्स इनपुट टू द कंप्यूटर बाय सेंसिंग द टच ऑफ ए फिंगर. ओके, यू यूज योर फिंगर टू पॉइंट डायरेक्टली टू ऑब्जेक्ट्स ऑन द स्क्रीन एंड सेलेक्ट देम. ओके, सो दिस इज द टच स्क्रीन. ओके, बेसिकली लॉट्स ऑफ मोबाइल डिवाइसेस व्हिच इज बेस्ड ऑन टच स्क्रीन, यू नो एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम डिवाइसेस. ओके, सो ऑल दीज डिवाइसेस इज बेस्ड ऑन टच स्क्रीन. ओके, नेक्स्ट इज टच पैड. सो व्हाट इज टच पैड? दिस हैज ए स्पेशल सरफेस व्हिच कैन सेंस द मूवमेंट ऑफ फिंगर. इट इज यूज टू मूव द पॉइंटर बाय मूविंग द फिंगर्स ऑन द पैड. दिस इज मेनली फाउंड इन लैपटॉप. ओके, सो दिस इज टच पैड. दिस इज मेनली फाउंड इन लैपटॉप. ओके, नेक्स्ट इज ड्राइंग टेबलेट. सो व्हाट इज ड्राइंग टेबलेट? दिस डिवाइस इज ए बोर्ड व्हिच हैज ए स्पेशल पेन टू राइट ऑन इट. ओके, द इमेज वी ड्रॉ ऑन इट कैन बी सेव्ड ऑन कंप्यूटर. द पेन लुक्स लाइक ए बॉल पॉइंट पेन बट यूजेज एन इलेक्ट्रॉनिक हेड इंस्टीड ऑफ इंक. ओके, वी डू नॉट यूज इंक इन दिस पेन बट यूजेज एन इलेक्ट्रॉनिक हेड इंस्टीड ऑफ इंक. ओके, इलेक्ट्रॉनिक हेड यूजेज. सो दिस डिवाइस इज ए बोर्ड व्हिच हैज ए स्पेशल पेन टू राइट ऑन इट. द इमेज वी ड्रॉ ऑन इट कैन बी सेव्ड ऑन द कंप्यूटर. The pen looks like a ballpoint pen. Okay, it looks like a ballpoint pen, but uses an electronic head instead of ink. Okay. Next, smart card reader. So, what is smart card reader? सो ये स्मार्ट कार्ड रीडर कंटेन्स ए स्मॉल इंटीग्रेटेड सर्किट. ओके, इट कंटेन्स ए स्मॉल इंटीग्रेटेड सर्किट दैट होल्ड्स सर्टेन इंफॉर्मेशन लाइक पिन नंबर, अकाउंट नंबर एक्सेट्रा. ओके, स्मार्ट कार्ड रीडर्स आर स्पेशल मशीन्स वेर दीज कार्ड्स आर पुट इन. ओके, द इंफॉर्मेशन कंबाइंड इन देम इज रीड एंड वेरीफाइड विद दैट इंफॉर्मेशन व्हिच ऑलरेडी स्टोर्ड इनसाइड द कंप्यूटर सिस्टम. ओके, दे आर बेसिकली एन एक्सटेंशन ऑफ ATMs. Automated teller machine. They are commonly used in
बैंकिंग, ओके। सो स्मार्ट कार्ड रीडर्स कॉमनली यूज इन बैंकिंग सेक्टर, ओके। नेक्स्ट इज बायोमेट्रिक सेंसर। सो व्हाट इज बायोमेट्रिक सेंसर? सो दिस इज द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इन द फील्ड ऑफ इनपुट डिवाइसेस। बायोमेट्रिक इज द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इन द फील्ड ऑफ इनपुट डिवाइसेस। बायोमेट्रिक इज द मेजरिंग ऑफ यूनिक एट्रीब्यूट्स ऑफ ए ह्यूमन सच एज डीएनए मैचिंग, फिंगरप्रिंट मैचिंग, फिंगरप्रिंट आइडेंटिफिकेशन, फेस शेप कंपेरिजन एक्सेट्रा, ओके। सो बायोमेट्रिक सेंसर्स एक्सेप्ट डेटा सच एज फिंगरप्रिंट्स, फेस शेप और वॉइस ऑफ द यूजर एज इनपुट। द डेटा इज देन मैच्ड विद द डेटा ऑलरेडी स्टोर्ड इन द मेमोरी ऑफ द कंप्यूटर। इफ ए मैच इज फाउंड द फर्दर एक्शन इज टेकन, ओके। इफ ए मैच इज फाउंड द फर्दर एक्शन इज टेकन। इन फ्यूचर दीज डिवाइसेस मे रिप्लेस योर क्रेडिट कार्ड्स, स्मार्ट कार्ड्स एक्सेट्रा। इन ए बायोमेट्रिक सेंसर डिवाइस यू विल प्लेस योर फिंगर इन फिंगर एरिया। इफ द पैटर्न ऑफ योर पाम मैचेस विद दैट स्टोर्ड इन द मेमोरी, यू विल बी अलाउड टू विड्रॉ कैश और कैरी आउट एनी अदर ट्रांजेक्शन, ओके। सो दिस इज द बायोमेट्रिक सेंसर, ओके। नाउ इट इज बायोमेट्रिक सेंसर इज यूज इन ऑलमोस्ट ऑल ऑफ द एरिया, ओके। नेक्स्ट इज ऑप्टिकल मार्क रीडर, दैट इज OMR, ओके। OMR means optical mark reader. So this optical mark reader can recognize a mark made by a pen or a pencil. Okay. OMR sheet is used for answering multiple choice type questions in various competitive exams. Okay. Various competitive. So then ऑप्टिकल मार्क रीडर, इट इज ए टाइप ऑफ, एक्चुअली इट इज ए टाइप ऑफ सीट, इट इज ए टाइप ऑफ लेआउट, ओके, विच इज यूज्ड इन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, ओके। सो ऑप्टिकल मार्क रीडर यूजेस द ऑप्टिकल मार्क रीडर टेक्नोलॉजी and gives the output, okay, output to the user, okay. So this is basically used in a competitive examinations, okay. So that's all for input devices, okay. That's the end of input devices, okay. And we will discuss next topic, that is output devices, in next lecture, okay. So please make a proper note from these video lectures, okay, and I will check it. So please prepare and please go on through this video, okay, and ask your doubt in doubt clearing session, okay, if you have any, okay. Thank you so much. Thank you.